साई ज्ञानेश्वरी महाकाव्य का चौथा अध्याय भगवत भक्ति है। ईश्वर के प्रति झुकाव एवं मन में ईश्वर के प्रति लगाव ही भगवत भक्ति है। इस अध्याय में चार कथाएं हैं। पहली कथा चांद पाटिल की है। वह धूपखेड़ा के घने जंगलों में एक युवा फकीर को देखता है। फकीर की दिव्य शक्ति के आगे उसका मस्तक भक्ति भाव से झुक जाता है। फकीर कहता है, भौतिक पदार्थों का मोह छोड़ो, ईश्वर से नाता जोड़ो। नीची घाटियाँ जिला औरंगाबाद, ऊंची नीची घाटियाँ जिला औरंगाबाद। भक्ति युग का सूर्य उगा गोदा तीर निनाद, सुंदर सुरभित वादियाँ रम्य सुरम्य दिगंत, सुंदर सुरभित वादियाँ रम्य सुरम्य दिगंत। चप्पे चप्पे में भरा तप का तेज अनंत, वन उपवन निर्जन विजन जंगल चारों, वन उपवन निर्जन विजन जंगल चारों। पावन गोदा तीर पर लेती लहर हिलोर, जंगल जंगल घूमता दिखा एक इंसान, जंगल जंगल घूमता दिखा एक इंसान। खाक छानता धूप में उल्टे हैं दिन मान, मुसलमान सा दिखता चांद पाटिल नाम, मुसलमान सा दिखता चांद पाटिल नाम। कोई घोड़ी ढूंढता भटके सुबह हो शाम, आम वृक्ष की छांव में बैठा युवा फकीर, आम वृक्ष की छांव में बैठा युवा फकीर। नजरें उस पर चाट की हुए चांद गंभीर, मन अचरज से भर गया उभरा एक ख्याल, मन अचरज से भर गया उभरा एक ख्याल। निर्जन में कोई मिले ये तो हुआ कमाल, हो सकता है ये कोई सच्चा संत फकीर, हो सकता है ये कोई सच्चा संत फकीर। सघन साधना लीन हो धीर वीर गंभीर, प्रकट हुआ मानो कोई तारक रक्षक नाथ, प्रकट हुआ मानो कोई तारक रक्षक नाथ। दीनहीन असहाय के सर पर रखे हाथ, जंगल पर्वत कंदरा बसते संत फकीर, जंगल पर्वत कंदरा बसते संत फकीर। योग तपस्या साधना अंतस अमृत नीर, पाटिल मानस उपजा दूजा एक विचार, पाटिल मानस उपजा दूजा एक विचार। मानव का वीरान में मिलना है दुश्वार, सुना पथ सुनी डगर सुनी धरा तमाम, सुना पथ सुनी डगर सुनी धरा तमाम। निर्जन कानन कुंज में इंसान का क्या काम, नहीं नहीं यह नर नहीं होगा कोई यक्ष, नहीं नहीं यह नर नहीं होगा कोई यक्ष। हो सकता वन देवता बैठा अपने कक्ष, नर हो संभव नहीं होगा भूत पिशाच, यह नर हो संभव नहीं होगा भूत पिशाच।
अथवा राक्षस हो कोई आ सकती अब आज सम्मुख मेरे है खड़ा यह कोई दुर्भाग्य सम्मुख मेरे है खड़ा यह कोई दुर्भाग्य कब बच पाना है कठिन मुझसे रूठा भागे होने वाला शीघ्र है मुझ पर अब आघात होने वाला शीघ्र है मुझ पर अब आघात खतरे में है जिंदगी मौत खड़ी साक्षात होने वाला शीघ्र है मुझ पर अब आघात पाटिल ने चिंतन किया भाग चलो निज गांव पाटिल ने चिंतन किया भाग चलो निज गांव तत्पर चलने को हुआ रख कर सर पर पांव वापस जाता देख कर बोला युवक फकीर वापस जाता देख कर बोला युवक फकीर भूत प्रेत ना यक्ष में पाया मनुज शरीर बैठा मैं वीरान में यह तो बस तकदीर बैठा मैं वीरान में यह तो बस तकदीर देखो मुझको गौर से मैं हूँ एक फकीर भय संशय को दूर रख आजा मेरे पास संशय को दूर रख आजा मेरे पास बैठ चैन से पी चिलम तम भर ले ले सांस सुनकर वचन फकीर का दूर हुआ भय त्रास सुनकर वचन फकीर का दूर हुआ भय त्रास कदमों की गति थम गई ली राहत की सांस सघन समस्या टल गई मिला चांद को त्रास सघन समस्या टल गई मिला चांद को त्रास जाते जाते बच गए मानो उसके प्राण पाटिल सकुचाते हुए चल कर आए पास पाटिल सकुचाते हुए चल कर आए पास चिलम हाथ में थाम ली जगा सुप्त विश्वास तलहत्ती से चूर कर तंबाकू दी डार तलहत्ती से चूर कर तंबाकू दी डार नीचे छापी बांध दी चिलम हुई तैयार कहा चांद ने ए युवा सब कुछ है तैयार कहा चांद ने ए युवा सब कुछ है तैयार अब तो केवल चाहिए जलता एक अंगार चकमक पत्थर आग का हर दम रखता सार चकमक पत्थर आग का हर दम रखता सार भूल गया इस बार मैं आया खाली हाथ करना होगा अब तुझे अग्नि का इंतजाम करना होगा अब तुझे अग्नि का इंतजाम थाम चिलम निज हाथ में पूर्ण करो ये काम सुनकर वाणी चांद की हंसने लगा फकीर कर वाणी चांद की हंसने लगा फकीर चेहरे पर मुस्कान ले बात कही गंभीर तुम सांसारिक जीव हो सदा समस्याग्रस्त तुम सांसारिक जीव हो सदा समस्याग्रस्त अड़चन उलझन दर्द में रहता जीवन त्रस्त सच्चा सुख तो है नहीं बिल्कुल तेरे पास सच्चा सुख तो है नहीं बिल्कुल तेरे पास लेते हवा उधार की चलती जिससे सांस दूजे के मोहताज तुम जीते जीवन व्यर्थ
दूजे के मोहताज तुम जीते जीवन व्यर्थ। तुम अपने अस्तित्व का नहीं जानते अर्थ, आगे कहाँ फकीर ने मेरे भाई चांद, आगे कहाँ फकीर ने मेरे भाई चांद। शक्ति कण ब्रह्मांड में उसका करो इजाद, आगे कहाँ फकीर ने मेरे भाई चांद। सूर्य शक्ति है तेज है यही आग का मूल, सूर्य शक्ति है तेज है यही आग का मूल। पाने की विधि ज्ञात कर गए उसे क्या भूल, चिंतन कर चिंता नहीं फिर सब कुछ आसान, चिंतन कर चिंता नहीं फिर सब कुछ आसान। सुप्त पड़ी है शक्तियाँ जगा उसे इंसान, कहकर इतना चांद को किया युवक ने काम, कहकर इतना चांद को किया युवक ने काम। लेकर चिमटा हाथ में पटका धरा धड़ाम, निर्जन कानन में तभी प्रकट हुआ अंगार, निर्जन कानन में तभी प्रकट हुआ अंगार। तंबाकू पर धर दिया चिलम हुई तैयार, छापी लेकर हाथ में फेंका उसको दूर, छापी लेकर हाथ में फेंका उसको दूर। मानो चिंता लोक की कर देगा काफूर, मानव केवल चाहता बना रहे इंसान, मानव केवल चाहता बना रहे इंसान। ताकत भीतर है छिपी करे न इसका ज्ञान, अल्प शक्ति में लीन तू भांके धूल तमाम, अल्प शक्ति में लीन तू भांके धूल तमाम। महाशक्ति को जानना मानव तेरा काम, आत्म साक्षात्कार से ताकत को पहचान, आत्म साक्षात्कार से ताकत को पहचान। हासिल कर यह संपदा बन सकता भगवान, उलझा तू संसार में चिड़िया चुगती खेत, उलझा तू संसार में चिड़िया चुगती खेत। हर पल तेरा कीमती हरी से कर ले हेत, आया तू संसार में चेतन शक्ति निखार, आया तू संसार में चेतन शक्ति निखार। उलझा रहा अनित्य में नर जीवन धिक्कार, युवक वचन सुन चांद को हुआ शक्ति का भान, युवक वचन सुन चांद को हुआ शक्ति का भान। मन अचरज से भर गया ताकत को पहचान, आदर से सद्भाव से जोड़े दोनों हाथ, आदर से सद्भाव से जोड़े दोनों हाथ। शक्ति अलौकिक सामने रखा चरण में मात, कहा चांद ने आप है दिव्य परम महाराज, कहा चांद ने आप है दिव्य परम महाराज। भेंट हुई है आपसे इसका मुझको नाज, पंचभूत पर आपका अद्भुत है अधिकार, पंचभूत पर आपका अद्भुत है अधिकार। मुझको लगता आप हैं पैगंबर अवतार, चांद पाटिल ने कहा हे शक्ति संपन्न, चांद पाटिल ने कहा हे शक्ति संपन्न। पड़ा नहीं इस पेट में चार दिनों से अन्न,
भूखा प्यासा घूमता करता रहता खोज, भूखा प्यासा घूमता करता रहता खोज। खोई घोड़ी ढूंढता जंगल जंगल रोज, भूखा प्यासा घूमता करता रहता खोज। घोड़ी तुर्की नस्ल की चपल तेज रफ्तार, घोड़ी तुर्की नस्ल की चपल तेज रफ्तार। राह 40 कोस की एक बार में पार, ऐसी घोड़ी दूसरी मिलनी है दुश्वार, ऐसी घोड़ी दूसरी मिलनी है दुश्वार। नोट लगे थे 400 चले गए बेकार, मेरी घोड़ी लापता मैं हताश मजबूर, मेरी घोड़ी लापता मैं हताश मजबूर। भूख प्यास सब मर गई मन में दुख भरपूर, 4 दिनों की भूख से आंखें हो गई 4, 4 दिनों की भूख से आंखें हो गई 4। भटक भटक मैं थक गया टूटे आशा तार, घोड़ी जब तक ना मिले मुझे टीसती यार, घोड़ी जब तक ना मिले मुझे टीसती यार। खान पान चिंता नहीं नहीं चिलम की जा, कहा युवक ने चांद से रखो भरोसा, कहा युवक ने चांद से रखो भरोसा। भल मानुष तुम दिखते करो सब्र विश्वास, जा घाटी के पास तू घोड़ी चरती घास, जा घाटी के पास तू घोड़ी चरती घास। जो खोया मिल जाएगा अब क्यों हो तू उदास, छोटी मोटी चीज है हाथी घोड़ा दास, छोटी मोटी चीज है हाथी घोड़ा दास। हो जाते मायूस तुम रहे नहीं यदि पास, तुम सांसारी जीव हो रखते बेहद मोह, तुम सांसारी जीव हो रखते बेहद मोह। नाशवान सी चीज का सह सकते न बिछो, खोता तेरा भीड़ में कोई बाल गोपाल, खोता तेरा भीड़ में कोई बाल गोपाल। खाक छानते घूमते हो जाते बेहाल, चोरू जाती छोड़ कर पीहर अपने गाँव, चोरू जाती छोड़ कर पीहर अपने गाँव। आंसू छलकाते घने भर देते हो ठाँव, छोटा मोटा दुख कोई कैसे सकते जे, छोटा मोटा दुख कोई कैसे सकते जे। अपना मस्तक पीटते करते रहते खेल, ले जाता धन संपदा घर में घुस कर चोर, ले जाता धन संपदा घर में घुस कर चोर। रोते छाती पीटते करते जग में शोर, भीड़ जुटाते गांव की लगती घर में आग, भीड़ जुटाते गांव की लगती घर में आग। चिल्लाते हो जोर से भैरवी पंचम राग, आगे कहाँ फकीर ने सुन मन मोची चाँद, आगे कहाँ फकीर ने सुन मन मोची चाँद। माया से जग उपजा रखना हर दम यार, मन माया में लिप्त है लगे शूल भी फूल, मन माया में लिप्त है लगे शूल भी फूल।
जिसने जग को है रचा उसको जाते भूल। मन माया में लिप्त है लगे शूल भी फूल। ईश्वर जग का मूल है ईश्वर जग आधार। ईश्वर जग का मूल है ईश्वर जग आधार। ईश्वर सुख का स्रोत है ईश्वर से संसार। केवल ईश्वर सत्य है वही अनादि अनंत। केवल ईश्वर सत्य है वही अनादि अनंत। बल वैभव सौंदर्य तप ज्ञानवान यशवंत। ऐसी निधि को छोड़कर जाता किसके पास। ऐसी निधि को छोड़कर जाता किसके पास। भटक भटक कर दर बदर किसकी करे तलाश। पानी लाभ सापेक्ष है दुख सुख का यह बीज। पानी लाभ सापेक्ष है दुख सुख का यह बीज। बारी बारी आएंगे जीवन की दहलीज। हानि दुखों का ताज है लाभ सुखों की सेज। हानि दुखों का ताज है लाभ सुखों की सेज। सुख की छाव सुहावनी दुख तो पहरी तेज। आवश्यक है जानना इन दोनों का मोल। आवश्यक है जानना इन दोनों का मोल। दोनों की उपयोगिता दोनों है अनमोल। गर्म दोपहरी जेठ की गगन सुलगती आग। गर्म दोपहरी जेठ की गगन सुलगती आग। नद नाले सूखे पड़े सारे शुष्क तड़ाग। जलधारा बरसात की ज्ञात कराती मोल। जलधारा बरसात की ख्यात कराती मोल। दुख मिटते ही छा गए लब पर सुख के बोल। ग्रीष्म काल आता नहीं जलता कभी न गात। ग्रीष्म काल आता नहीं जलता कभी न गात। कीमत बारिश की हमें कैसे होती ज्ञात। ज्ञात कराता दुख हमें सच्चे सुख का ज्ञान। ज्ञात कराता दुख हमें सच्चे सुख का ज्ञान। अंधकार की ओट से निकले नवल विहान। घोड़ी की चिंता तुझे मन में कष्ट अपार। घोड़ी की चिंता तुझे मन में कष्ट अपार। खान पान की सुध नहीं बीत गए दिन चार। एड़ी चोटी एक की किया परिश्रम घोर। एड़ी चोटी एक की किया परिश्रम घोर। चार दिशाएं छान ली टूटी आशा डोर। करते इतना श्रम मगर मेरे भाई जान। करते इतना श्रम मगर मेरे भाई जान। रूठा रब भी मानता सुनता वह फरियाद। क्षण भंगुर की खोज में करते श्रम को व्यर्थ। क्षण भंगुर की खोज में करते श्रम को व्यर्थ। सार्थकता की खोज ही है जीवन का अर्थ। सिंह शावक की आस कर अज शावक को छोड़। सिंह शावक की आस कर अज शावक को छोड़। सच का दामन थाम तू मिथ्या से मुख मोड़। सुनकर विभुत फकीर को चांद हुए खामोश। सुनकर विभुत फकीर को चांद हुए खामोश। चिंता थोड़ी कम हुई मिला तनिक संतोष। सुनकर विभुत फकीर को चांद हुए खामोश।
पाटिल ने कहा आप क्या नागा, चांद पाटिल ने कहा आप क्या नागा। शक्ति अलौकिक आप में तप का तेज अपार, किन शब्दों में मैं करूं महिमा का गुणगान, किन शब्दों में मैं करूं महिमा का गुणगान। सीमित ताकत शब्द में संभव नहीं बखान, इतना कह पाटिल उठे पहुँचे झाड़ी पास, इतना कह पाटिल उठे पहुँचे झाड़ी पास। देखा जो ही सामने घोड़ी चरती घास, खोई घोड़ी मिल गई डाली गले लगा, खोई घोड़ी मिल गई डाली गले लगा। बाग बाग दिल कह उठा साई तुझे सलाम, ऋतुमति नारी देख कर छाए मन में मोद, ऋतुमति नारी देख कर छाए मन में मोद। मानो बालक बाल रवि उदित हुआ क्षिति गोद, सूखा खेत किसान का छाए घन घन घोर, सूखा खेत किसान का छाए घन घन घोर। बारिश पड़ती देख कर नाचे मन का मोर, घोड़ी पाने की खुशी लब छाई मुस्कान, घोड़ी पाने की खुशी लब छाई मुस्कान। जैसे कोई सल्तनत पा जाए सुल्तान, घोड़ी लेकर आ गया चांद युवक के पास, घोड़ी लेकर आ गया चांद युवक के पास। चरणों में सर झुक गया जमा पूर्ण विश्वास, चांद पाटिल ने कहा ज्ञानी संत महान, चांद पाटिल ने कहा ज्ञानी संत महान। आप समान ना दूसरा देखा सकल जहान, इस निर्जन सुनसान में जाड़ा बारिश ताप, इस निर्जन सुनसान में जाड़ा बारिश ताप। नहीं वास इंसान का फिर क्यों बैठे आप इसी क्षण आइए चलिए मेरे साथ, आप इसी क्षण आइए चलिए मेरे साथ। मेरा घर अब आपका करे मुझे कृतार्थ, दिव्य चरण है आपके पावन परम प्रकाश, दिव्य चरण है आपके पावन परम प्रकाश। घर आंगन में आप से हरदम करे निवास, ठुकराना ना अब मेरा ये सादर अनुरोध, ठुकराना ना अब मेरा ये सादर अनुरोध। घर चलने में आपको ना कोई अवरोध, सुनकर वाणी चांद की हंसने लगा फकीर, सुनकर वाणी चांद की हंसने लगा फकीर। रमता जोगी मैं भला जैसे बहता नीर, भूमि बिस्तर है मेरा नभ का छत्र मकान, भूमि बिस्तर है मेरा नभ का छत्र मकान। नहीं जरूरत है मुझे बंगला आलीशान, आता जाता ना कहीं सुबह दोपहर शाम, आता जाता ना कहीं सुबह दोपहर शाम। गाड़ी घोड़े का मुझे पड़ता कभी न काम, आता जाता ना कहीं सुबह दोपहर शाम। चलना तेरे साथ है मुश्किल लगता आज, चलना तेरे साथ है मुश्किल लगता आज।
समझो जैसे आ पड़ा एक जरूरी काज, आऊंगा घर पर तेरे इसको निश्चित जान, आऊंगा घर पर तेरे इसको निश्चित जान। इंतजार दो चार दिन कर ले चांद पठान, शीश झुका कर चांद ने व्यक्त किया आभार, शीश झुका कर चांद ने व्यक्त किया आभार। घोड़ी पीठ सवार हो पहुँचे निज घर द्वार, दूजे दिन सूरज उगा जगी जगत तकदीर, दूजे दिन सूरज उगा जगी जगत तकदीर। धूप खेड़ा प्रकट हुए सुंदर तरुण फकीर, चलते चलते आ गए युवक चांद के द्वार, चलते चलते आ गए युवक चांद के द्वार। हृदय हर्ष से भर गया पुलकित चांद अपार, दर्शन करने के लिए आया सारा ग्राम, दर्शन करने के लिए आया सारा ग्राम। जैसे तीर्थ यात्री पहुँचे कोई धाम, हिंदू मुस्लिम आ गए जात पात को भूल, हिंदू मुस्लिम आ गए जात पात को भूल। की हृदय से वंदना रखे भाव के फूल, हाथ जोड़ कर हिंदू ने उनको किया प्रणाम, हाथ जोड़ कर हिंदू ने उनको किया प्रणाम। मुस्लिम पीछे ना रहे झुक कर किया सलाम, मोमिन बोले देख कर एक औलिया सेत, मोमिन बोले देख कर एक औलिया सेत। हिंदू लोगों ने कहा होगा जगत प्रसिद्ध, ईश्वर जैसा दिखता कोमल मधुर स्वभाव, ईश्वर जैसा दिखता कोमल मधुर स्वभाव। मंगल इनका आगमन पावन इनके पांव, एक एक आते गए दर पर लोग अनेक, एक एक आते गए दर पर लोग अनेक। आस्था श्रद्धा भावना भक्ति का अतिरेक, घर आंगन में आ गया रुका युवक कुछ मास, घर आंगन में आ गया रुका युवक कुछ मास। चांद भाई तू धन्य है पाकर प्रथम प्रवास, पाटिल के ससुराल में चला समय माकूल, पाटिल के ससुराल में चला समय माकूल। शिरडी वासी कन्या से रिश्ता हुआ कबूल, बैल गाड़ियां सज चली शिरडी को बारात, बैल गाड़ियां सज चली शिरडी को बारात। चला युवक भी साथ में लेके कुछ सौगात, खंडो बाशी वाले की क्या कहने की बात, खंडो बाशी वाले की क्या कहने की बात। हरा भरा परिसर बड़ा पहुँच गई बारात, वहाँ पुजारी माल सा स्वागत को तैयार, वहाँ पुजारी माल सा स्वागत को तैयार। आओ साईं बोल कर किया युवक सत्कार, वहाँ पुजारी माल सा स्वागत को तैयार। आगे चलकर नाम ये हुआ जगत विख्यात, आगे चलकर नाम ये हुआ जगत विख्यात। कीर्ति फैली लोक में सर सुरभित जल जात, शिरडी धरती पर पड़े पावन साईं पांव,
शिरडी धरती पर पड़े पावन साईं पांव। चप्पा चप्पा खिल गया महका सारा गांव, शिरडी के सौभाग्य का नभ पर चमका चांद, शिरडी के सौभाग्य का नभ पर चमका चांद। दसों दिशाओं ने किया मंगल सुर में नाद, साई महिमा से हुई शिरडी की पहचान, साई महिमा से हुई शिरडी की पहचान। शिरडी को कुल सी खिली साई शिरडी शान, जन्म लिया श्री कृष्ण ने मथुरा नगरी गांव, जन्म लिया श्री कृष्ण ने मथुरा नगरी गांव। किंतु वास निवास हुआ पावन गोकुल छांव, धूप खेड़ा प्रकट हुए साई आम्र की छांव, धूप खेड़ा प्रकट हुए साई आम्र की छांव। चुना बसेरे के लिए पावन शिरडी गांव, शिरडी में जम कर रहे किया निरंतर वास, शिरडी में जम कर रहे किया निरंतर वास। चप्पे चप्पे में भरा पावन दिव्य प्रकाश, धन्य धरा गोकुल हुई मिला कृष्ण का साथ, धन्य धरा गोकुल हुई मिला कृष्ण का साथ। पाकर साई नाथ को शिरडी हुई सनात, धन्य धरा गोकुल हुई मिला कृष्ण का साथ। दूसरी कथा महालसापति की है। साई महालसापति से कहते हैं कि हर व्यक्ति को भक्ति करने का अधिकार है। भक्ति में जाति, वर्ण, लिंग, पंथ आदि का कोई भेदभाव नहीं। आस्था के स्थल अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन सबका मालिक एक है ईश्वर। सबकी भक्ति को स्वीकार करता है। शिरडी नगरी धन है पावन इसका गात, शिरडी नगरी धन है पावन इसका गात। इस धरती की गोद में देव बसे साक्षात, खंडोबा मंदिर यहाँ आते रहते लोग, खंडोबा मंदिर यहाँ आते रहते लोग। भक्ति भाव के लाभ का मिलता उनको योग, यहाँ पुजारी मालसा ब्राह्मण कुल सरताज, यहाँ पुजारी मालसा ब्राह्मण कुल सरताज। धूप दीप ने वैद्य से करते पूजन काज, देखा मंदिर सामने जागी मन में आस, देखा मंदिर सामने जागी मन में आस। खंडोबा दर्शन करूं साई पहुँचे पास, देख मालसा ने कहा मुस्लिम जैसा वेश, देख मालसा ने कहा मुस्लिम जैसा वेश। यह देवाले हिंदू का कर सकते न प्रवेश, तुम फकीर से दिखते मस्जिद तेरा धाम, तुम फकीर से दिखते मस्जिद तेरा धाम। करो खुदा की बंदगी लेकर अल्लाह नाम, बात मालसा की सुनी साई रह गए दंग, बात मालसा की सुनी साई रह गए दंग। पावन आस्था धाम में कैसा है ये रंग, साई बोले प्रेम से ज्ञानवान है आप, साई बोले प्रेम से ज्ञानवान है आप। इंसानों को बांटना बहुत बड़ा है पाप, साई बोले प्रेम से ज्ञानवान है आप।
सारी सृष्टि ईश की सबका मालिक एक, सारी सृष्टि ईश की सबका मालिक एक, उसकी रचना एक सी इंसान इंसान एक, जाति वर्ग का भेद कर रचा नहीं संसार, जाति वर्ग का भेद कर रचा नहीं संसार, सबका चलने वैध वो करता है स्वीकार, सज्जन करता ना कभी जात पात की बात, सज्जन करता ना कभी जात पात की बात, उसकी नजरों में उड़े भेदभाव के पात, इस दुनिया में है बने मंदिर मस्जिद पंथ, इस दुनिया में है बने मंदिर मस्जिद पंथ, सबकी अपनी आस्था सब में संत महंत, मानो मजहब तुम कोई मानो कोई धर्म, मानो मजहब तुम कोई मानो कोई धर्म, आस्था अटल अटूट हो यही धर्म का मर्म, अपनाओ निज पंथ का धार्मिक विधि विधान, अपनाओ निज पंथ का धार्मिक विधि विधान, नियमों की अवहेलना ना करना अपमान, तुम अपने आराध्य में रखना दृढ़ विश्वास, तुम अपने आराध्य में रखना दृढ़ विश्वास, ईश्वर अल्लाह राम में सब में एक प्रकाश, आगे साईं ने कहा ईश्वर रूप अनेक, आगे साईं ने कहा ईश्वर रूप अनेक, राम कृष्ण रहमान में सब में है वह एक, सलमान अल्लाह कहे माने निराकार, सलमान अल्लाह कहे माने निराकार, हिंदू ब्रह्मा विष्णु कहे शिव शंकर साकार, खंडो पाको मानते तुम ईश्वर का रूप, खंडो पाको मानते तुम ईश्वर का रूप, पाते हैं कई रूप में ईश्वर रूप अनूप, खंडों बासे प्रश्न कर कैसे किया निकाह, खंडों बासे प्रश्न कर कैसे किया निकाह, चरवाहे की पुत्री से उनका हुआ विवाह, चिंतन कर तू गौर से मिल जाएगा सार, चिंतन कर तू गौर से मिल जाएगा सार, ज्ञानवान के सामने भेदभाव बेकार, मंदिर मस्जिद एक है कहते संत महान, मंदिर मस्जिद एक है कहते संत महान, तिरस्कार करना नहीं कर सबका सम्मान, साईं बोले प्रेम से हे ब्राह्मण गुणवान, साई बोले प्रेम से हे ब्राह्मण गुणवान, वंदन करना चाहता खंडों मां भगवान, परिचित है मेरे लिए कैसे करूं प्रवेश, परिचित है मेरे लिए कैसे करूं प्रवेश, ऐसा पंथ विधान है यही नियम निर्देश, आदर करता पंथ का नियमों का सम्मान, आदर करता पंथ का नियमों का सम्मान, नहीं चाहता मैं कभी इनका हो अपमान, आदर करता पंथ का नियमों का सम्मान, मंदिर बाहर बैठ कर दर्शन का कर पान, मंदिर बाहर बैठ कर दर्शन का कर पान, चला यहाँ से जाऊंगा इत
वर्तमान महार चोखा की कथा होगी तुमको ज्ञात। महार चोखा की कथा होगी तुमको ज्ञात। पंडरी को अति प्रिय था भक्ति में निष्णात। जन्मा जाति नीच वो खानदान था हीन। जन्मा जाति नीच वो खानदान था हीन। सत्कार्यों में रत सदा सत्कर्मों में लीन। करता अच्छे कर्म जो वह पुण्य निधान। करता अच्छे कर्म जो वह पुण्य निधान। जिसका अंतस शुद्ध है उसको पावन जान। जाति भले ही नीच हो कर सत्कर्म विकास। जाति भले ही नीच हो कर सत्कर्म विकास। सद्गुण के उत्कर्ष से मिलता परम प्रकाश। साई वाणी से भरा मानस में उल्लास। साई वाणी से भरा मानस में उल्लास। चरणों में वंदन किया आए साई पास। उनसे बोले माल सा ज्ञान मूर्ति है नाथ। उनसे बोले माल सा ज्ञान मूर्ति है नाथ। पुण्य कर्म के योग से मिला आपका साथ। भेंट हुई है आपसे यह मेरा संयोग। भेंट हुई है आपसे यह मेरा संयोग। शिरडी में सूरज उगे शायद ऐसा योग। एक प्रार्थना आपसे विनती मेरी खास। एक प्रार्थना आपसे विनती मेरी खास। शिरडी में ही अब करे आप निरंतर वास। एवं अस्तु मालसा संशय का नालेश। एवं अस्तु मालसा संशय का नालेश। साई ने सहर्ष किया शिरडी गांव प्रवेश। लाए उनको मालसा जगा एक सुनसान। लाए उनको मालसा जगा एक सुनसान। आता जाता ना कोई मस्जिद थी वीरान। साई आकर जम गए अपना आसन डाल। साई आकर जम गए अपना आसन डाल। नया सवेरा आ गया चमका शिरडी भाल। साई आकर जम गए अपना आसन डाल। तीसरी कथा गंगा गीर की है। वे शिरडी में युवा फकीर को देखकर ग्रामवासियों को कहते हैं, इस फकीर को पहचानो, सद्गुरु को पहचानो। साई सच्चे संत हैं, साई की वंदना करो, साई पूरे संसार का कल्याण करेंगे। साई कूप समीप है फूलों से अनुराग। साई कूप समीप है फूलों से अनुराग। पौधों में जल डालते खिला रहे ये बाग। बाग लगाना सींचना देखभाल संभाल। बाग लगाना सींचना देखभाल संभाल। साई करते काम ये नियमित प्रातः काल। शिरडी होकर जा रहे एक दिन गंगा गीर। शिरडी होकर जा रहे एक दिन गंगा गीर। नजरे उन पर जाति की देख हुए गंभीर। शिरडी होकर जा रहे एक दिन गंगा गीर। गंगा गीर थे पार की पल में की पहचान। गंगा गीर थे पार की पल में की पहचान।
नारायण नर में बसा यह देव समान। देख पुकारा जोर से टूटे काम के लोग, देख पुकारा जोर से टूटे काम के लोग। बोले आई शुभ घड़ी शिरडी स्वर्णिम योग, नहीं जानते तुम इसे नहीं तुझे पहचान, नहीं जानते तुम इसे नहीं तुझे पहचान। दिव्य रतन अनमोल ये फिर भी तुम अनजान, खड़ा तुम्हारे सामने कर लो इस पर गौर, खड़ा तुम्हारे सामने कर लो इस पर गौर। नहीं परखते रत्न को क्या नजरे कमजोर, मारे मारे घूमते लेकर मन में आस, मारे मारे घूमते लेकर मन में आस। अब तक सच्चे संत की कर पाए न तलाश, ढोंगी संतों से उड़ी तेरे सुख की नींद, ढोंगी संतों से उड़ी तेरे सुख की नींद। मूरख जैसे घूमते मिट्टी हुई पलीद, आदर सच्चे संत का करो मान सम्मान, आदर सच्चे संत का करो मान सम्मान। कभी उपेक्षा ना करो सच्चे संत महान, शिरडी वासी से कहा सुनो खोल कर कान, शिरडी वासी से कहा सुनो खोल कर कान। देखो तेरे सामने मीठा मधु पकवान, गर्मा गर्म जलेबियाँ रही तुझे नादीक, गर्मा गर्म जलेबियाँ रही तुझे नादीक। सूखी रोटी वास्ते दर दर मांगे भीख, मधुर मिठाई है धरी चख कर ले आनंद, मधुर मिठाई है धरी चख कर ले आनंद। सहज सुलभ है यह तुझे फिर क्यों आंखें बंद, गंगा तेरे द्वार पर पीले पावन नीर, गंगा तेरे द्वार पर पीले पावन नीर। खोद रहा क्यों कूप तू तज सुर सरिता तीर, नभ में तारे लाख हैं साई सूर समा, नभ में तारे लाख हैं साई सूर समा। गाँव गाँव में संत है साई उच्च महान, साई हिमगिरि तुंग है छूता नभ की कोर, साई हिमगिरि तुंग है छूता नभ की कोर। साई डोरी प्रेम की जिसका और न छोर, कई कतारें संत की जग में दिखती आज, कई कतारें संत की जग में दिखती आज। साई तो है मेरु मणि में सब में सरताज, तक रहे संसार में खोज रहे हर ठाव, भटक रहे संसार में खोज रहे हर ठाव। आया सच्चा संत है देख तुम्हारे गांव, क्षमता होनी चाहिए करो सही पहचान, क्षमता होनी चाहिए करो सही पहचान। साई सब में ऊंच है इतना निश्चित मान, क्षमता होनी चाहिए करो सही पहचान। कर सकते यदि तुम नहीं असली की पहचान, कर सकते यदि तुम नहीं असली की पहचान। फिर तो सच्चे संत का करते तुम अपमान, तिरस्कार ना हो कभी इतना रखना ध्यान,
तिरस्कार ना हो कभी, इतना रखना ध्यान। होगा उसके हाथ से इस जग का कल्याण, राजा को खुश रख सके यह जनता का काम। राजा को खुश रख सके यह जनता का काम। हो जाता जब वह दुखी, जनता दुखी तमाम। नृप से ऊंचा संत है, कर सेवा सदका। नृप से ऊंचा संत है, कर सेवा सदका। नयन कृपा के खोल दे, समझो बेड़ा पार। शिरडी वासी धन्य है, मिला बोध गंभीर। शिरडी वासी धन्य है, मिला बोध गंभीर। चलकर मस्जिद द्वार पर पहुँचे गंगा गीर। साई ने देखा उन्हें, पुलक उठे मन प्राण। साई ने देखा उन्हें, पुलक उठे मन प्राण। अभिवादन सादर किया, दिया मान सम्मान। गंगा गीर हर्षित हुए श्री साई को देख। गंगा गीर हर्षित हुए श्री साई को देख। आनंद उमड़ा ही ये में, खिली खुशी की रेख। साई ने हंस कर कहा यह अचरज की बात। साई ने हंस कर कहा यह अचरज की बात। मंदिर मस्जिद हो रही मुलाकात साक्षात। मंदिर आया आज है चलकर मस्जिद पास। मंदिर आया आज है चलकर मस्जिद पास। भेदभाव के दौर में जाग उठा विश्वास। ब्राह्मण गंगागीर है भेदभाव से दूर। ब्राह्मण गंगागीर है भेदभाव से दूर। कुल जाति और वर्ण का मन में नहीं गुरूर। मानवता को मान दे होता वही महान। मानवता को मान दे होता वही महान। समदर्शी ही देखता सबको एक समान। ज्ञानी गंगागीर तो चल कर आए द्वार। ज्ञानी गंगागीर तो चल कर आए द्वार। इस मस्जिद में आपका करता मैं सत्कार। राजहंस का घोंसला आए पंचीराज। राजहंस का घोंसला आए पंचीराज। मान बढ़ाया आपने इस दर आकर आज। मंगल बेला आ गई छट जाएगा त्रास। मंगल बेला आ गई छट जाएगा त्रास। होता है संभाव से भेदभाव का नाश। संत घराना आपका मैं हूँ एक फकीर। संत घराना आपका मैं हूँ एक फकीर। इस नाते हम आप हैं एक नदी के तीर। परसों तक हम साथ थे एक लोक पर लोक। परसों तक हम साथ थे एक लोक पर लोक। ईश्वर ने भेजा हमें करो ज्ञान आलोक। परसों तक हम साथ थे एक लोक पर लोक। फैला इस संसार में भेदभाव का राज। फैला इस संसार में भेदभाव का राज। उसे मिटाने के लिए सौंपा हमको काज। शायद ईश्वर चाहता चले सुपथ पर लोग। शायद ईश्वर चाहता चले सुपथ पर लोग। करना होगा ठीक अब उनके मन का रोग। परंपरा को लू चले
लूटते पड़े हैं बैल, परंपरा को लू चले लूटे पड़े हैं बैल। धोना होगा अब हमें मन का गंदा मैल, आगे साई ने कहा सुनिए अद्भुत बात, आगे साई ने कहा सुनिए अद्भुत बात। रोज बिगड़ते जा रहे दुनिया के हालात, जाता हूँ हर गांव में कहता भाई जान, जाता हूँ हर गांव में कहता भाई जान। लाया अमृत पात्र में कर लो इसका पान, कुछ जन आते पास है सुन मेरी आवाज, कुछ जन आते पास है सुन मेरी आवाज। हंसकर मुझसे पूछते क्या लाए महाराज, लेकर आए पात्र में तुम अमृत का सार, लेकर आए पात्र में तुम अमृत का सार। कोरस हम सब के लिए बिल्कुल है बेकार, आता कोई सिर फिरा देता है दुदकार, आता कोई सिर फिरा देता है दुदकार। कोई कोई पात्र पर पत्थर देता मार, कोई कहता रुक यहीं जब लूं आके मूंद, कोई कहता रुक यहीं जब लूं आके मूंद। मेरे मुख में डालना अमृत की दो बूंद, करता हूँ अनुरोध मैं पी लो अमृत भार, करता हूँ अनुरोध मैं पी लो अमृत भार। समझाता हूँ लाख मैं एक नहीं तैयार, कहने लगता है कोई करके वाद विवाद, कहने लगता है कोई करके वाद विवाद। वक्त हमारा कीमती क्यों करते बर्बाद, आकर कहता कान में कोई इसके बाद, आकर कहता कान में कोई इसके बाद। पीले चखले संत तू इस शिंदी का स्वाद, दसो दिशा में गूंजता इस शिंदी का नाम, दसो दिशा में गूंजता इस शिंदी का नाम। इसके पीछे भागते लोग छोड़ कर काम, प्याली आती हाथ में खिलती लब मुस्कान, प्याली आती हाथ में खिलती लब मुस्कान। शिंदी का इस लोक में गूंज रहा गुणगान, शिंदी प्यारी प्राण से शिंदी न्यारी लोक, शिंदी प्यारी प्राण से शिंदी प्यारी लोक। सारे ऐसा मानते हरती है गम शोक, देखो इस संसार का अजब अनोखा खेल, देखो इस संसार का अजब अनोखा खेल। कोरस को ना सूंघते शिंदी से है मेल, देखो इस संसार का अजब अनोखा खेल। आज हकीकत है यही यह है जग का स्वांग, आज हकीकत है यही यह है जग का स्वांग। निस्दिन बढ़ती जा रही इस शिंदी की मांग, सुनकर कोरस नाम को कतराते हैं लोग, सुनकर कोरस नाम को कतराते हैं लोग। जैसे छूने से इसे लग जाएगा रोग, शिंदी के सब दीवाने सुने ना मेरी बात, शिंदी के सब दीवाने सुने ना मेरी बात। इस बारे में आपके कैसे हैं जज्बात,
साई वाणी सत सुन बोले गंगा गीर, साई वाणी सत सुन बोले गंगा गीर। गहरे गड्ढे गिर रहे बिगड़ी जग तकदीर, लोग लगाते जा रहे ऊपर ताड़ खजूर, लोग लगाते जा रहे ऊपर ताड़ खजूर। इनके रस से है बना छिंदी रस मशहूर, छिंदी विक्रय के लिए लगा रहे जी जान, छिंदी विक्रय के लिए लगा रहे जी जान। गांव गांव में खुल रही पग पग नई दुकान, पहले दिन से ही लगी ग्राहक भीड़ कतार, पहले दिन से ही लगी ग्राहक भीड़ कतार। जन जन पीने के लिए खड़ा यहाँ तैयार, छिंदी धारा देख कर नाचे मन का मोर, छिंदी धारा देख कर नाचे मन का मोर। शोर करे दिल खोल कर पियो पियो और, फलक उतरते ही चढ़े सर पर इसका रंग, फलक उतरते ही चढ़े सर पर इसका रंग। तन मस्ती में झूमता रग रग उठे तरंग, आज जगत का आदमी बैठा शिंदी तीर, आज जगत का आदमी बैठा शिंदी तीर। कहता ये जग तारिणी जस गंगा का नीर, हर सीमा को भूल कर हिंसा करता शोर, हर सीमा को भूल कर हिंसा करता शोर। दसों दिशाएं गूंजती छूती नभ का छोर, नजरे तेरी पार की तुम देखो जिस ओर, नजरे तेरी पार की तुम देखो जिस ओर। जग बदला बदला समा कलयुग आया घोर, ईश्वर ने भेजा हमें जा धरती की गोद, ईश्वर ने भेजा हमें जा धरती की गोद। गोरस सबको बांटना भरना जग में मोद, ईश्वर का आदेश है करा सभी को पान, ईश्वर का आदेश है करा सभी को पान। गोरस वाला आ गया भाग गया इंसान, आगे साई ने कहा सुनिए गंगा गीर, आगे साई ने कहा सुनिए गंगा गीर। आग्रह सुनकर आ गए इक्के दुक्के वीर, लेकर गोरस हाथ में किया तनिक सा पान, लेकर गोरस हाथ में किया तनिक सा पान। पीकर पौष्टिक तत्व को पसर गए बेजान, लेकर गोरस हाथ में किया तनिक सा पान। पागल जैसा आचरण हाल हुआ बेहाल, पागल जैसा आचरण हाल हुआ बेहाल। सूना मानस हो गया कौन करे संभाल, जब आया कुछ होश तो किया अनोखा काम, जब आया कुछ होश तो किया अनोखा काम। कर में प्याली थाम ली गटका शिंदी जाम, मिला तनिक सा चैन तो मुख से निकला नाद, मिला तनिक सा चैन तो मुख से निकला नाद। शिंदी तू जाबाज है शिंदी जिंदाबाद, हम जाते संसार में लेकर गोरस साथ, हम जाते संसार में लेकर गोरस साथ।
कहते पीकर हो अमर, ले ले अपने हाथ सुनकर मेरी बात को, कहते लोग जहान सुनकर मेरी बात को, कहते लोग जहान। आन बान यह शान है छिंदी मेरी जान, छिंदी मृत संजीवनी छिंदी शक्ति स्रोत, छिंदी मृत संजीवनी छिंदी शक्ति स्रोत। छिंदी ही पीनी हमें चाहे आए मौत, आज जगत में हो रही छिंदी जय जयकार, आज जगत में हो रही छिंदी जय जयकार। कोरस आदर ना कहीं नहीं किसी को प्यार, झूठ जगत में गूंजता छाया इसका राज, झूठ जगत में गूंजता छाया इसका राज। होकर खाता सत्य है कदम कदम पर आज, साई वाणी सत्य सुन बोले गंगा गीर, साई वाणी सत्य सुन बोले गंगा गीर। मेरा अनुभव भी यही यही जगत तस्वीर, आकर इस संसार में बांटा ज्ञान तमाम, आकर इस संसार में बांटा ज्ञान तमाम। जन जन सतपथ पर चले तज कर खोटे काम, सुनकर मेरे बोध को चला न कोई लीक, सुनकर मेरे बोध को चला न कोई लीक। सारा श्रम निष्फल रहा हुआ न कोई ठीक, अनुभव मुझको ये हुआ घूम घूम संसार, अनुभव मुझको ये हुआ घूम घूम संसार। कोरस वितरण काम का फर्ज हुआ बेकार, काम मिला है ईश का करते व्यर्थ गुमान, काम मिला है ईश का करते व्यर्थ गुमान। पिया न कोरस एक ने फिर कैसा अभिमान, कर मैंने काम ये ध्यान दिया अन्यत्र, तज कर मैंने काम ये ध्यान दिया अन्यत्र। जन जन का कल्याण हो अत्र नहीं तो तत्र, सुनकर गंगा गीर को रखा हाथ में हाथ, सुनकर गंगा गीर को रखा हाथ में हाथ। तनिक हताश न आप हो बोले साई नाथ, संतों का दायित्व है करना जग कल्याण, संतों का दायित्व है करना जग कल्याण। पतितों का उद्धार कर देना उनको ज्ञान, संतों का दायित्व है करना जग कल्याण। इतना तो हम जानते यह है मृत्यु लोक, इतना तो हम जानते यह है मृत्यु लोक। मन मर्जी के काज पर कौन लगाए रोक, संतों की अवहेलना कीच उछाले मात, संतों की अवहेलना कीच उछाले मात। करते जग के आदमी थकते कभी न हाथ, जिम्मा सौंपा ईश ने करना हमको काम, जिम्मा सौंपा ईश ने करना हमको काम। संत नदी का नीर है बहता सुबह शाम, मर मर कर जीना जिसे मरे वही संसार, मर मर कर जीना जिसे मरे वही संसार। जीना जो है जानता करता भव को पार, सागर सा संसार ये गहरा अतल विशाल,
सागर सा संसार ये गहरा अतल विशाल। कोई चाहे डूबना डूबे वो तत्काल, मन में कर संकल्प तू करना है संसार, मन में कर संकल्प तू करना है संसार। अमृत रस के पान से कर भव सागर पार, अमृत की इच्छा जिसे करता गोरस पान, अमृत की इच्छा जिसे करता गोरस पान। अज्ञानी विष पान करे पीता शिंदी छान, अमृत की इच्छा जिसे करता गोरस पान। चौथी कथा पुंडलीक राव की है। इसमें साई यह बताते हैं कि सद्गुरु की सेवा या कार्य ही भक्ति है। सद्गुरु की निष्ठा से सेवा करो, इसमें लापरवाही मत बरतो। यह सत्कार्य ईश्वर की भक्ति है। भक्ति की सीढ़ी ही हमें भगवान तक पहुंचाती है। पावन तट गोदावरी राज मेहंदी गांव, पावन तट गोदावरी राज मेहंद्री गांव। वासुदेवा सरस्वती आ बैठे तरु छाँव, उनके दर्शन के लिए उमड़ा भक्त समाज, उनके दर्शन के लिए उमड़ा भक्त समाज। जन जन दूर दराज से आया तज कर काज, पावन नगरी नांदेड़ है श्रद्धा की झील, पावन नगरी नांदेड़ है श्रद्धा की झील। यहाँ पुंडलिक नाम का रहता एक वकील, संत तरस को चल पड़े लोगों को ले साथ, संत दरस को चल पड़े लोगों को ले साथ। वंदन करके राव ने जोड़े दोनों हाथ, कुशल क्षेम को पूछ कर आदर दिया पार, कुशल क्षेम को पूछ कर आदर दिया पार। ज्ञात कराया संत को हाल चाल का सार, बातों बातों में चली शिरडी साई बात, बातों बातों में चली शिरडी साई बात। मानस पुलकित हो गया खिला संत का गात, कहा संत ने राव से साई को पहचान, कहा संत ने राव से साई को पहचान। साई भाई है बड़े साई श्रेष्ठ महान, देखो तो ऐसे लगे जैसे एक फकीर, देखो तो ऐसे लगे जैसे एक फकीर। लिखने वाला है वही इस जग की तकदीर, दोनों हैं संवर्ग के दोनों एक समान, दोनों हैं संवर्ग के दोनों एक समान। रिश्ता नाता एक है संत फकीर जहान, दोनों हैं संवर्ग के दोनों एक समान। जन्म जन्म का साथ है रहे सदा ही संग, जन्म जन्म का साथ है रहे सदा ही संग। किया एक सा काम है केवल बदला ढंग, रंग रूप को देख कर करो न कोई भेद, रंग रूप को देख कर करो न कोई भेद। भेदभाव की बात ही देती मन को भेद, क्या ब्राह्मण को ईश ने कान दिए हैं चार, क्या ब्राह्मण को ईश ने कान दिए हैं चार। जिससे हुआ कुलीन वो करता गर्व अपार,
सलमान के कान क्या होते 3.5 मुसलमान के कान क्या होते 3.5 क्या वो वंचित रह गया रहा उपेक्षित हीन जात पात के भेद का जग में भारी रोष जात पात के भेद का जग में भारी रोष मानव सभी समान है नहीं जाति से दोष अंतर तुझको दिखता रंग रूप को देख अंतर तुझको दिखता रंग रूप को देख भीतर में ना भिन्नता जीवन धारा एक सत्य वचन कहता तुझे सुनो पुंडलीक राव सत्य वचन कहता तुझे सुनो पुंडलीक राव शंका बिल्कुल ना करो साई सागर नाओ नहीं गए हो तुम कभी शिरडी साई धाम नहीं गए हो तुम कभी शिरडी साई धाम यथा शीघ्र जाकर करो अदब समेत सलाम पुंडलीक ने सुन वचन मन में किया विचार पुंडलीक ने सुन वचन मन में किया विचार बोले जल्दी जाऊंगा मैं साईं दरबार हाथ जोड़ कर संत से बोले वाणी राव हाथ जोड़ कर संत से बोले वाणी राव ईश्वर जिसको खींचते उसको मिलती छाँव जैसी आज्ञा आपकी वैसा मेरा भाव जैसी आज्ञा आपकी वैसा मेरा भाव मास दिवस के मध्य ही जाना शिरडी गाँव कहा संत ने राव से सुनो ध्यान से बात कहा संत ने राव से सुनो ध्यान से बात दर्शन कर अति शीघ्र तू ढल जाएगी रात देता तुझको नारियल रखना उनके पांव देता तुझको नारियल रखना उनके पांव जा तू शिरडी गाँव को पा तू साई जाओ जाने की जल्दी करो हो जाए न विलंब जाने की जल्दी करो हो जाए न विलंब साई सच्चे संत हैं साई जग अवलंब शत नमन मेरा उन्हें बारंबार प्रणाम शत नमन मेरा उन्हें बारंबार प्रणाम अर्पित करना वंदना लेकर मेरा नाम स्वामी श्रेणी में बंधा रीति नीति के साथ स्वामी श्रेणी में बंधा रीति नीति के साथ कर सकते ना वंदना नहीं झुकाते माथ स्वामी श्रेणी में बंधा रीति नीति के साथ परंपरा की मान्यता बंधन रीति रिवाज परंपरा की मान्यता बंधन रीति रिवाज वर्जित सारी बंदिशें उन पर हमको नाज साई पीर फकीर है मैं सन्यासी संत साई पीर फकीर है मैं सन्यासी संत दोनों में ना फर्क है दोनों एक दिगंत साई सम्मुख कल्पना बन जाती है कर्म साई सम्मुख कल्पना बन जाती है कर्म बंधन बनता रीति है रीति हमारा धर्म सूर्य कभी न जानता क्या है शुद्ध अशुद्ध सूर्य कभी न जानता क्या है शुद्ध अशुद्ध
देकर अपनी दिव्यता करता सब कुछ शोध। कहा राव ने संत से मुझको सब स्वीकार, कहा राव ने संत से मुझको सब स्वीकार। शिरोधारे आदेश है होगा यह साकार, झंझा हो तूफान हो क्या बरसे बरसात, झंझा हो तूफान हो क्या बरसे बरसात। अटल प्रतिज्ञा है मेरी हो कुछ भी हालात, चंद्र टले सूरज टले टल जाए ध्रुव तार, चंद्र टले सूरज टले टल जाए ध्रुव तार। फिर भी वाणी ना टले मेरे अटल विचार, जाना ही अब है मुझे शिरडी साईं धाम, जाना ही है अब मुझे शिरडी साईं धाम। अर्पित करना नारियल मेरा पहला काम, संगी साथी साथ ले चले पुंडलिक राव, संगी साथी साथ ले चले पुंडलिक राव। साईं के प्रति आस्था श्रद्धा निष्ठा भाव, मित्र मंडली राव की जाना को परगाव, मित्र मंडली राव की जाना को परगाव। इंतजार है रेल का बैठे तरवर छाव, गाड़ी आज विलंब है हुई सूचना ज्ञात, गाड़ी आज विलंब है हुई सूचना ज्ञात। आपस में करने लगे सभी परस्पर बात, सूरज नभ पर छा गया लगी जोर की भूख, सूरज नभ पर छा गया लगी जोर की भूख। होठों पर पपड़ी जमी गया गला भी सूख, बहती नदियां सामने कल कल करती धार, बहती नदियां सामने कल कल करती धार। हरी घास है तीर पर जा बैठे इस पार, थोड़ा थोड़ा नाश्ता लेकर आए साथ, थोड़ा थोड़ा नाश्ता लेकर आए साथ। बंद पड़ी थी पोटली लगे खोलने हाथ, गुना चिवड़ा देख कर चमके उनके नैन, गुना चिवड़ा देख कर चमके उनके नैन। अब तो खाने के लिए तत्पर सब बेचैन, गुना चिवड़ा देख कर चमके उनके नैन। चिवड़ा फाका हाथ से उसमें मिर्ची तेज, चिवड़ा फाका हाथ से उसमें मिर्ची तेज। लगा पसीना छूटने कैसे हो निस्तेज, एक नारियल था पड़ा उस नाश्ते के पास, एक नारियल था पड़ा उस नाश्ते के पास। तोड़ा तक्षण काट कर चिवड़ा भरी मिठास, कुंडलीक के ध्यान से उतर गई थी बात, कुंडलीक के ध्यान से उतर गई थी बात। खत्म अमानत हो गई नष्ट हुई सौगात, भूल गए वे नारियल पहुँचे शिरडी धाम, भूल गए वे नारियल पहुँचे शिरडी धाम। साईं चरणों बैठ कर विधिवत किया प्रणाम, साईं बोले राव से इंसान तुम हो नेक, साईं बोले राव से इंसान तुम हो नेक। लेन देन में साफ हो भीतर भरा विवेक, प्रामाणिकता जो रखे अच्छा वह इंसान,
प्रामाणिक का जो रखे अच्छा वह इंसान, भीतर बाहर एक सा खरा उसी को मान। भेजा मेरे दोस्त ने एक नारियल साथ, भेजा मेरे दोस्त ने एक नारियल साथ। उस प्यारी सौगात को रख दो मेरे हाथ, लाओ जल्दी दो मुझे प्यारा सा उपहार, लाओ जल्दी दो मुझे प्यारा सा उपहार। हो जाऊं प्रीतार्थ मैं पाकर प्रेम अपार, आए हो तुम भेंट कर भेंट करो अब भेंट, आए हो तुम भेंट कर भेंट करो अब भेंट। पाकर उनकी भेंट को होगी उनसे भेंट, लेकिन मैं यह जानता सौंप न सकते भेंट, लेकिन मैं ये जानता सौंप न सकते भेंट। कर दी तूने नष्ट वो चिबड़े संग लपेट, भूल गए उस वक्त तुम रहा तुझे न ख्याल, भूल गए उस वक्त तुम रहा तुझे न ख्याल। भूख लगी तुम खा गए रख ना सके संभाल, कोई कुछ देता तुझे कर तुम पर विश्वास, कोई कुछ देता तुझे कर तुम पर विश्वास। सदा सुरक्षित तुम रखो उसको अपने पास, कोई अमानत दे तुझे छोटी बड़ी विशाल, कोई अमानत दे तुझे छोटी बड़ी विशाल। उसे सुरक्षित रख सदा सौंप उसे उस हाल, संत अमानत नारियल रखा नहीं संभाल, संत अमानत नारियल रखा नहीं संभाल। वो तो धन अनमोल था उसका मोल विशाल, संगत बुरी न कर कभी दुष्टों से रह दूर, संगत बुरी न कर कभी दुष्टों से रह दूर। लुटती सद्गुण संपदा करते वे मजबूर, पक्के पक्के रह गए देख पुंडलिक राव, पक्के पक्के रह गए देख पुंडलिक राव। साई ज्ञान त्रिकाल का जलता सदा अलाव, पक्के पक्के रह गए देख पुंडलिक राव। भूल गया था मैं जिसे वो बाबा को ज्ञात, भूल गया था मैं जिसे वो बाबा को ज्ञात। साईं तो सर्वज्ञ है जाने वे हर बात, छोटी मोटी भूल से लग जाता इल्जाम, छोटी मोटी भूल से लग जाता इल्जाम। साख गिरे इज्जत घटे नाहक हो बदनाम, सचमुच मुझसे हो गई अनजाने ही भूल, सचमुच मुझसे हो गई अनजाने ही भूल। डाला पर्दा भूख ने गया पेट में मूल, संसारी इंसान हम होती हमसे चूक, संसारी इंसान हम होती हमसे चूक। करते अनुभव भूल का उठती मन में हूक, मेरे इस अपराध पर दिया आपने ध्यान, मेरे इस अपराध पर दिया आपने ध्यान। माफी अब तो दो मुझे साई कृपा निधान, एक नारियल दूसरा लाता जाकर हाट, एक नारियल दूसरा लाता जाकर हाट। पलक झपकते आ गया तब तक जो है बात, आ
आसन से वे उठ गए जाने को बाजार। आसन से वे उठ गए जाने को बाजार। पीछे जैसे ही मुड़े चलने को तैयार। पापा बोले रुक जरा कहा स्नेह के साथ। पापा बोले रुक जरा कहा स्नेह के साथ। उन्हें बिठाया सामने पकड़ा तक्षण हाथ। नहीं जरूरत है कोई जाने की अब हाट। नहीं जरूरत है कोई जाने की अब हाट। मिल सकता ना कभी तुझे तोहफा वह विराट। वासुदेव के हाथ का पापावन स्पर्श। वासुदेव के हाथ का पापावन स्पर्श। मोल पढ़ा महिमा बढ़ी और बढ़ा उत्कर्ष। सदगुरु के आशीष का उसमें था उपहार। सदगुरु के आशीष का उसमें था उपहार। दूजा कोई नारियल तत्सम्मुख बेकार। गोदा पावन नीर का मोल बड़ा अनमोल। गोदा पावन नीर का मोल बड़ा अनमोल। उसको जलता लाभ का कैसे सकता तोल। भूल हुई सो हो गई धनु से निकला तीर। भूल हुई सो हो गई धनु से निकला तीर। आगे हो ना भूल कोई यही बोध गंभीर। मेरे बालक तुम सभी नहीं किसी पर क्रोध। मेरे बालक तुम सभी नहीं किसी पर क्रोध। क्षमा मूर्ति ही लोक में देता सबको बोध। आस्था निष्ठा से करो सदगुरु कार्य अमूल्य। आस्था निष्ठा से करो सदगुरु कार्य अमूल्य। होता उसका मूल्य है भगवत भक्ति तुल्य। साईं के सम्मान की मन में सोची बात। साईं के सम्मान की मन में सोची बात। भेजा उनको नारियल तक्षण हो गया ज्ञात। साईं के सम्मान की मन में सोची बात। टेलीग्राफ से भेजते दूर देश संदेश। टेलीग्राफ से भेजते दूर देश संदेश। घड़ी दो घड़ी बीतती पहुँचे वह परदेश। होते वायरलेस से प्रेषित जन संवाद। होते वायरलेस से प्रेषित जन संवाद। सारी बातें जानते सुनकर उनका नाद। नहीं जरूरत साईं को नाद वचन संवाद। नहीं जरूरत साईं को नाद वचन संवाद। पल में होता ज्ञात है किया किसी ने याद। कहाँ कहाँ क्या हो रहा किसका उनको ज्ञान। कहाँ कहाँ क्या हो रहा किसका उनको ज्ञान। ऐसे सतगुरु संत को पूजे सकल जहान। दूर कहीं भी भक्त है किसका क्या है हाल। दूर कहीं भी भक्त है किसका क्या है हाल। लख लेते पल में उसे रखते सदा ख्याल। यही संत की है कला अचरज करे समाज। यही संत की है कला अचरज करे समाज। सतगुरु लीला पर हमें होता सात्विक नाज। घर घर भिक्षा मांगते रोटी के दो ग्रास। घर घर भिक्षा मांगते रोटी के दो ग्रास। फूट
रूपी कौड़ी भी नहीं रखते अपने पास, होते ऐसे संत ही बादशाह बेताज, होते ऐसे संत ही बादशाह बेताज। उनके चरणों में झुके शहंशाह के ताज, होते ऐसे संत ही बादशाह बेताज, होते ऐसे संत ही बादशाह बेताज, बादशाह बेताज, बादशाह बेताज, बादशाह बेताज।